Hey guys, this is Jyoti. Welcome back to the channel and hello, hello. Shruti. Hi, I'm Shruti. Yes, how are you? She's also known as Bhola and we are back for another reaction and want to know what we're reacting to. I'm excited. Yes. Yes, please tell me. What are we reacting to, Joe? So a little background because yes. You haven't yet reacted to anything of his. This is a guy called Karma. He is he's a young rapper. He signed with the Kalamkar label and I think he's under Raftaar's wing and it's awesome. And we've seen, Mary and I have reacted to his mic check, which was once ek se teis, and that was our intro to him. We loved him, very real sort of vibe, and we just liked his overall persona. And then we reacted to a song of his called Catchy Hook, which was hilarious. It was like an anti-hit, and I'm gonna make you watch all this offline, our reactions and all of that. Yes. So you watch those. We've also seen him in Warm Up, which all the Kalamkar guys got together and did something called the Warm Up. So we've seen him there as well. So whatever we've seen of him, we've really liked, and he's just, in my opinion, he's just like, he's this simple guy, and he just writes real stuff. So this video was really highly, highly recommended because apparently he stammers when he talks. Oh, really? But when he raps, it's, yeah. So this is a little video on him and his life growing up in Dehradun. Underdog people I already love. So I'm already feeling like a little like love connection over here. He's from Dehradun, and Terribly Tiny Tales did this little thing on episode on him, which is about like 30 minutes long. And it's just the real life journey of a simple boy from Dehradun, Vivek Arora, that's his real name, battle all odds and even his own verbal handicap to pursue his dream to tell stories through rap and eventually own his new identity as Karma. So, I mean, you have a, you know, a handicap, so to speak, and that is the handicap that you're going to use to make a career out of, like speaking, right? And it's words. A coming of age thing. Yeah. So when something that inspires you, something that, you know, pushes you to go beyond. I'm looking forward to seeing it. Let's watch it and we'll talk while it's on. We'll talk after it, all that. Okay. So ready? Count me down. Okay, 1, 2, 3, play. करना चाह रहे अपने देहरादून में ना हो यार इतना कंस्ट्रक्शन बेकार हो जाएगा यार सीन वो वैसे ही सही लगता है ना कपड़े नहीं है यार और बहुत दिक्कत है मतलब ये जीन्स भी बहुत पुरानी हो गई है मैं सोच रहा था अगर कुछ मिल जाता तो रब ने तुझको है बनाया सिर्फ मेरी खातिर रूप भी सवारा तेरा सिर्फ मेरी खातिर और सिर्फ तेरी खातिर अपने शहर में अनजान रहा मैं जैसे कोई बंजारा या फिर घूमे कोई काफिर सो जो भी तेरे बाद मिला या जो भी तेरे साथ मिला मैं दर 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 भड़का भी पर मुझको सब बर्बाद मिला और अंत में जाके कोने में बैठा लिखा ये गीत मैंने डाले कुछ शब्द जोड़ा दर्द दिल संगीत मैंने मेरे अल्फाज मुझको मुँह ज़बानी याद है मेरे ही गीत मुझसे करते ये फरियाद है कि निकल जंजाल से जात पात का खेल ना सोखा ना ही धर्म कोई रूप रंग का भेद अनोखा पर जब चलती है मेरे कागज पे कलम तो बस रब देखता है मेरे नूरे करम को दिस इज समथिंग आई रोट फ्यू मंथ्स अगो हिंदी उर्दू मैं चाहता हूँ कि मुझे बस 15-20 मिनट दे दें स्टेज पे ना इंट्रोड्यूस मी टू एन ऑडियंस जहाँ मुझे कोई जानता ना हो और बस आधा घंटा दे दो और वो हिंदी समझने चाहिए बस बाकी खेल मेरा कॉन्फिडेंस देखो घुमा दूंगा आई लाइक इट आई लव द वीडियो आई लव हाउ ऑर्गेनिक इट इज लाइक यू नो रियल
वुल्फ ऑफ द वॉल स्ट्रीट में वो एक बीट चलती है ना, यू हैव टू डू कि अगर सब कुछ सब प्रॉब्लम में है तब भी आपको ऐसा करना है, ऐसा कुछ वो मैं दिमाग से उतर गया, वो बहुत कैची लगता है मुझे वुल्फ ऑफ द वॉल स्ट्रीट। शी इज वेरी अवेयर इधर उधर क्या चल रहा है, his nose, what's happening, nice। अभी कल मैं ये भी सोच रहा था यार कि मैं कमर्शियल लिखना स्टार्ट करता हूँ साइड बाय साइड, पर फिर वही है कि कमर्शियल लिखने में ना टाइम नहीं लगता, अब कुछ भी लिख दो अगर बढ़िया स्टूडियो है और पीछे बढ़िया नाम है तो वो चल ही जाएगा, मतलब ऐसा वाला सीन है। तो अब 5 साल से लोग बोलते हैं कि भाई ये लड़का ट्रैश नहीं लिखता, तो वही चीज़ मुझे कंटिन्यू करनी है कि भाई लड़का ट्रैश नहीं लिखता, अगर मैं कमर्शियल भी कर रहा हूँ तो उसमें कुछ ना कुछ तो होना ही चाहिए यार, और हो ही रहा है। आई मीन मैं सबसे सही बात जो मुझे लगती है वो ये है कि रैप सीन थोड़ा चेंज हो रहा है, वो बहुत खुशी है, क्योंकि कुछ भी है लोगों को पता है कि कौन कैसा है, कौन क्या कर रहा है, उस बात के थोड़ा दिल में लगता है कि आ हो जाए। पैसा पैसा देख के यार बदलते हैं क्या, बिना गलती की झुकते ये पलके हैं क्या, बंद फाटक अपनी अकल के हैं क्या, जो तू पागल बनाएगा हल्के हैं क्या, देख के यार बदलते हैं क्या, बिना गलती की झुकते ये पलके हैं क्या, बंद फाटक अपनी अकल के हैं क्या, जो तू पागल बनाएगा हल्के हैं क्या, यूके की राजधानी रुके की बात यानी सब ठीक पर छूटे की सावधानी, प्यार से नहीं माना उसने मुके की बात मानी, फोन पे लगावा बोले हाँ हनी तेरे पास, हनी तेरे पास मनी, मैं खाली हाथ फिर भी औकात बनी, तेरे पास सनी तेरे पास मनी, मेरे पास सनी मेरे पास भाई मेरे, तेरे काम को 100 में से 2.5 दे रहे, तेरे काम को 100 में से 2.5 दे रहे, मेरे गाना हिट सबको मिठाई दे रहे, क्या गलत काम मुझे ही दिखाई दे रहे, पाप करे सब बोले हे साईं मेरे, हाथ सारे से ना अपना हटाए मेरे, देश एक है यह कल की बात, देश एक है तो क्यों लव जिहाद, देश एक है क्यों पूछे क्या है जात, देश एक है क्यों नौटंकी आज, फन की बात नहीं ढंग की बात, जो पावर में है सब सन की साठ। पहुंच गए चीन समझ गए ना, तेरे नेता के बारे में बोलूं तो मीन समझ गए ना, नेता भी शातिर सत्ता में आने का सीन समझ गए ना, और पब्लिक को पट है जो है भक्ति में लीन समझ गए ना, जनता अधीन समझ गए ना, नेता रंगीन समझ गए ना, घोटाला करके सब खाते हैं क्लीन समझ गए ना। आई मीन ठीक है, यू नो पैसा देख पैंचो एंड नो हुक सही है ना, होपफुली वही पैड है, राइटिंग पैड, आई मीन सी मैं कोई प्रोड्यूसर न किसी एक्टर की पैदाइश ना ही दुनिया से कुछ अलग करने की मेरी ख्वाहिश, इसी बट इस सोसाइटी से परे एक दुनिया है अलग सी, आई डोंट नो, दीज आर मैं कोई साधु संत नहीं ना मैं कोई धर्मात्मा, एक हार्ड मास का पुतला मैं प्योर जिसकी आत्मा, और आदत मेरी जैसी भी तू चुप रह के बर्दाश्त कर, शिव शंभू का भक्त हूँ तो दूर रह के बात कर। सी आई डोंट नो ये मैंने कब लिखा है, बड़ी डायरी बहुत पहले की है सोया, तेरा मेरा रिश्ता ओ अभी रैप में भूल तेरा भाई ये रैप तो, तेरा मेरा रिश्ता पुराना हो गया, तेरा सपनों में मेरे आना जाना हो गया, आँख चार करी चुकी है दिल भी लगाया, सो डैम गर्ल तेरे में दीवाना हो गया, सो मुश्किल इस दिल को बचाना हो, इस वाले लाइक फॉर एन एग्जांपल दिस टुक मी लेस देन 1 मिनट टू कंपोज दिस, दिस इज नॉट अभी तक नहीं लिखा गया, वो वाइब्स ही नहीं आई कि इसको करूँ, तो दो व्हाट आई डोंट नो
कौन कैसा परख के चल, कौन कैसा परख के चल, कौन कैसा परख के चल, कौन कैसा परख के चल। This process, it's fascinating to watch. I know. We have to discuss this. And the camera angles, we have to discuss that. Very nice. Man, in my younger days, this dream was so much fun to chase. Who's he calling? रुके की राजधानी रुके की बात यानी सब चीज पर छुटे की सावधानी प्यार से नहीं माना उसने मुकेश की बात मानी फोन पे लगा बोले हाँ हनी तेरे पास हनी तेरे पास मनी मैं खाली हाथ फिर भी औकात बनी तेरे पास हनी तेरे पास कौन कैसा परख के चल मेरे शहर में जरा सा ढक के चल मेरे मन का मेरा खून मेरे साथ कौन देख के तू हैरा क्यों हैरा क्यों ना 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 तू क्या रहूँगी मैं तो बोला पहले कितनी होगा हाँ सुबह के पौने चार में कागज और कलम बस ढूंढू रोज सिक राइम में राइम्स का कोलम बस वो नहीं जो चल रहे जमाने में जमाने मुझसे पीछे है जमाने के सो मेनी लाइक मुझको करना वो तो कर रहा मैं तुझको लग रहा डर रहा मैं अबे मैं खुद का करता धरता खुद से लड़ता खुद पे मरता मुझसे सड़ता मरता मरता क्या ना करता लड़का लड़के गिरता गिर के उठता फिर संभलता फिर से लड़ता फिर क्या बीती है वैसे जिंदगी से प्यार मुझे चलूं 40-30 पे पर कभी कभी गाड़ी जैसे GTA शुक्रिया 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 That was a good beat. समोसे खाए चाय से इसमें सेका नहीं है क्या या सेका है I don't know lit as fuck homie ऐसा कुछ चाहते हैं मुझसे ना lit as fuck homie bruh this shit is dope bruh वो सब मुझसे होता नहीं है अच्छा काम है तो अच्छा काम है गलत काम है तो गलत काम है अब हमारा ऐसा है नहीं ना यार कि दिस शिट इज टॉप ब्रा लाइक देयर नॉट इवन सेइंग ब्रो देयर सेइंग ब्रा ब्रा कुछ और होता है लाइक ब्रा हल्का और पता नहीं क्या गया अरे आप जितना असली बन के रहोगे ना जितना रियल वो आपकी आर्ट फॉर्म उतनी पॉलिश होती जाएगी इसलिए सम पीपल जो जो ना जो मुझसे हल्का सा डरते हैं They don't want कि मैं उनके सामने आके रैप कर दूँ because they say that they are rapper. They don't want कि मैं उनके सामने हो जाऊँ खड़ा और कुछ बोल दूँ because they know कि वो मेरी बात काट नहीं पाएंगे. अब I don't know कि how many years you are been in this. ऐसा कुछ सीन नहीं है. Rap is something I believe that it's God gifted to me because I stammer when I talk. I was watching your videos. हाँ. नीचे लोगों ने कमेंट किया the most underrated artist is Vivek. Yeah, I mean, ho sakta hai. Because some people think my way. And they know that they should be, you know, in big platform. Yeah, main hi to mere gaane hi sahi. But I don't know. You stammer when you speak. I stammer when I speak. This is like... आज देखो मैं हिंदी में बोल रहा हूँ तो इतना भी हो जाता है एंड आई डोंट नो मैन हाउ द फक एंड मैं कैसे इतनी तेज़ रैप मार देता हूँ कभी कभी तो मुझे लगता है कि यार वो बीट भी चलती है ना कई बार तो आपको वो कॉम्प्लीमेंट देता है आपको लगता है कि चल ठीक है बट कई बार मैं कुछ नहीं बोल पाता यार मेरी मम्मी मुझे बोलती कि चल ये बोल के दिखा और मैं ऐसा होता फिर वो मुझ पर हंसती है बोलती ये बनेंगे रैपर ऐसा वाला ये बनेंगे राइटिंग अबाउट लव इज ईजी दिस डेट writing about I feel writing about everything is easy these days but making sense out of it it's real hard
फिर आर सजा पड़ा, फिर झूठे प्यार से गैप बढ़ा, फिर 21 साल की उम्र में दी मैंने रिस्पेक्ट बढ़ा, सीखा दिन दुनिया के अच्छे बुरे को मैंने, अहल के में अर्कल के हैं वो बंदे, कस्टल के उनके बिंदल के हैं ईमान के, इज्जत के बर्तन दोनों ही खाली हैं, जाली है सर पे टोपी गांधी की पूरे मवाली है, ताली है भाषण में कहते महिलाओं को सम्मान दो, घर पे आके कहते हैं साली आदि घर वाली है। खुद के बारे में बोलने की कम है अब ज़रूरत, पर मैं बोलूँ कम बोलूँ जब बोलूँ मैं बोलूँ मुहूर्त पर, मैं जो भी करता हूँ निपटा दूँ वो हल्के से धीरे में, काम ही हल्ला कर दे ला कर दे माची संधेरे में, घेरे में लेके सबको मैं उड़ाता मैं रंग चेहरे के, वक्त नहीं है सुनने का संचार उनकी आप बीती का, भाषण नहीं दे रहा मैं ना ही गुरु बनना है, जाते जाते सुनते जाओ समाचार थोड़ा, घोड़े की टांग को तोड़े सोने की खान को जोड़े, छोटे मकान से बड़े मकान में जाके आराम से सोरे, वो खाके हराम की रोरे, काजू बादाम से हो रे वो थोड़े सामान को जद के दाम में बोले परेशान की हो रे हो, कभी कभी ऐसा लगे हमें चलो इस पार्टी को वोट दें, हाल ऐसे हैं कि सब झूठी उम्मीदें छोड़ दें, नेता है नेता क्या है बस लेता है कम देता है, बाहर सबसे ऐठा है वो नेता का बेटा है, देहरादून का मेरा खून तू बिना बात गाली दे रहा क्यों, मैं जब भी रैप करूं बेहुदा सवालों का घेरा क्यों, क्या और कैसे कब लिखा ये गाना क्यों लिखा कैसे, जब प्रॉफिट नहीं हो रहा रैप पे क्यों लग रहे हैं पैसे, पर मेरी अनशन सी बातों पे थोड़ा सा गौर करो, मेरी डर्टी डर्टी हैबिट्स को एक काम करो इग्नोर करो, तेरा पीछा करना गलत नहीं। यहाँ पे पहली बार मैंने मैगी खाई है, सही लग रही है भैया, do you feel lucky you are writing future? अरे सी ये तो मैं बोल रहा हूँ कि अगर ये सब नहीं होगा तो मुझे एक्सपीरियंस ही नहीं आएगा, फिर मैं क्या लिखूँगा, अगर मेरे पास ये नहीं है, अगर मैंने अपने छोटे भाई को अपनी मम्मी को इस कंडीशन में नहीं देखा तो फिर मैं क्या लिखूँगा, अगर मैंने अपने आप को ऐसे नहीं देखा तो मैं क्या लिखूँगा, फिर अगर मैं बहुत बड़ा कोई आदमी होता तो यार मैं क्या कर रहा होता, मैं बस यही सोचा था कि आज पार्टी में ये वाली टाई पहनूं या ये वाली टाई पहनूं, कुछ काम की बात ना होती। जहाँ पापा सबसे पहले काम करते थे बॉम्बे टाइम, जो कंपनी बंद हो गई उसके यहाँ के शोरूम के कुछ मालिक मालिक तो ये आए थे और कह रहे हैं कि तुम प्राइवेट कर लो, और कोई जहाँ मेरे पापा काम करते थे कपड़े की शॉप पे वहाँ पे काम करो। अभी मेरी उम्र 22 साल है, डैड की कुछ सेविंग तो थी नहीं सबसे, तो मैं अब ये भी है कि भाई सोर्स ऑफ इनकम होनी इंपॉर्टेंट है, पर जो उनका सपना है वो मेरे लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मतलब क्योंकि मैं कमा तो लूँगा ही, मैं पहले भी कमा रहा था, कॉल सेंटर की जॉब है या किसी होटल में लग जाओ या फिर मेरी अप्रैल में मार्कशीट आ जाएगी फिर मैं किसी हॉस्पिटल में लग जाऊँ, पर उनका सपना ये नहीं था, उन्होंने मुझसे यही बोला कि यार तू कोर्स कर ले ताकि एक बैकअप रहे तेरे पास, ताकि अगर तू रैपर नहीं बन पाया तो तू मतलब तो तू चल कम से कम भूखा तो नहीं रहेगा, मतलब एक तेरी जॉब तो होगी बढ़िया, तो बैकअप के लिए कर ले, बट मैं चाहता हूँ कि तू जो कर रहा है ना जिसमें तेरी खुशी है या जो तेरा सीन है तू वही करे। और अब जब से ये सब हुआ है, डैड एक्सीडेंट में हुआ वो सब, मतलब लोग बोल रहे हैं एक्सीडेंट है बट डॉक्टर ने बोला कि समबडी गेव हिम पॉइजन है, तो इसी था, तो अब लोग आ रहे हैं दे आर सेइंग दैट यू हैव टू क्विट थिंग्स, बिकॉज काफ़ी लोगों को पता है कि मैं रैप करता हूँ, और मैं बताऊँ मैं एक बात बोलना चाह रहा हूँ यार कि अगर ये सब ना होता ना कि मैं इंट्रोवर्ट ना होता, मुझे फोर्थ क्लास में बच्चों ने मारा ना होता, मैं अपने कपड़े सप्लाई ना किए होते, मैं इन चीज़ों से अगर ये बेकार टाइम ना होता ना तो मैं रैप ना कर पाता, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है मैं रैप नहीं, क्योंकि ये सब एक्सपीरियंस हैं जो कि जिनका कोई कीमत ही नहीं है, मैं अपने आप को कई बार लकी भी समझता हूँ कि मैं अपने दो पैरों पर खड़ा हूँ और मैंने इतना सब कुछ झेल लिया, क्योंकि ग्वालियर के स्टेशन पर मैं सोया हूँ, सोना तो नहीं कहेंगे उसे बेहोश हुआ हूँ, और लोग गंदा पानी जो होता है ना वो मेरे कपड़ों से होता हुआ जा रहा है और मैं बेहोश पड़ा हूँ, आज मुझे वो दिन भी आ रहा है, वो भी इसलिए क्योंकि मेरे पैसे चोरी हो गए थे और मेरे साथ मेरा दोस्त आकाश, हम लोगों ने सिर्फ 3 दिन से सिर्फ 5 रुपए की गोलगप्पे खाए, क्योंकि वहाँ पे गोलगप्पे सस्ते मिलते हैं, तो 3 दिन गोलगप्पे खाए वी वर बुरा हाल, और वो सब अगर ना हो पाए ना तो आप फिर लिख नहीं पाते, तब फिर आप 1 से 21 जैसे गाने या शुरुआत से जैसे गाने या फिर मस्तक पे दस्तक जैसे गाने नहीं कर पाओगे, फिर आप अजीब से एक चीज़ कर पाओगे, क्योंकि मैं इसलिए नहीं करता कि Eminem करता है, या मैं इसलिए नहीं करता या मुझे किसी को शो करना है, मैं बस इसलिए करता हूँ क्योंकि यार मुझे जो मेरे साथ हो ना ऐसे बहुत सारे बंदे हैं जिनके साथ हो रहा है और होगा आगे, क्योंकि
क्योंकि कुछ लोग पीयर प्रेशर में अपना अपना जॉब या अपना हॉबी छोड़ देते हैं पीयर प्रेशर में कि यार छोड़। अभी जैसे कि जब से डैड का ये सीन हुआ है आज 13-14 दिन हो गए हैं, 15 दिन हो गए हैं, 15 दिन में 1500 लोग आए जो यही कह जा रहे हैं कि यू हैव टू क्विट बट जॉइंट फैमिली है मेरी और वो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, दे ऑल आर लाइक कि भाई तू कर, तू जो कर रहा है तू कर, क्योंकि एक तो उनका ये सपना था इसलिए, और वी बिलीव इन यू। बाल का मुझे ठंड लगने लगती है यार जैसे मैं इसे उतारता लॉक लॉक पे लॉक जब एक मिनट अली छूट जाए, एक मिनट पकड़ो। यूके की राजधानी रुके गिबास यानी सब ठीक पर छुटेगी सावधानी। यूके की राजधानी रुकेगी बात यानी सब ठीक पर छूटेगी सावधानी। प्यार से नहीं माना उसने मुके की बात मानी, फोन पे लगा हुआ बोले हाँ हनी तेरे पास, हनी तेरे पास मनी या यूके की राजधानी रुकेगी बात यानी सब ठीक पर छूटेगी सावधानी। प्यार से नहीं माना उसने मुके की बात मानी, फोन पे लगा हुआ बोले हाँ हनी तेरे पास मनी। मैं खाली हाथ फिर भी औकात बनी तेरे पास हनी, तेरे पास हनी, तेरे पास हनी मेरे पास। हाँ भाई मेरे तेरे काम को 100 में से 2.5 दे रहे, मेरा गाना हिट सबको मिठाई दे रहे, क्या सब गलत काम मुझे ही दिखाई दे रहे, लोग पाप करें बोले हे साईं मेरे हाथ सर से ना अपने हटाए मेरे। वाह दोस्त, आई थिंक पहली बार जो सुना था, आई थिंक द अदर थिंग आई वाज स्ट्रक बाय बिकॉज देयर इज अ लॉट ऑफ रैप hip hop being pushed in India right now, and scene ye hai ki wo that rap is they're trying to copy the American ghetto, then they're trying to manufacture the American ghetto here. Fir India mein ghetto kahan pe hai? India ka New York kya hai? India ka New York Bombay hai. Aur Bombay mein ghetto, Bombay ka Bronx kahan pe hai? धारवी, द मोस्ट फैशनेबल स्लम इन बॉम्बे। तो उसे दे पुटिंग ऑल द मनी कि यहाँ से कुछ गेटो क्रिएट करेंगे विद दीस किड्स आर सिंगिंग अबाउट द गेटो, और उसमें एक अजीब ऑथेंटिसिटी, वो आप मैन्युफैक्चर जब कोशिश करते हैं तो ऑथेंटिसिटी चली जाती है। सो आई थिंक वन ऑफ द थिंग्स विद विवेक इज दैट दिस इज 1000% ऑथेंटिक, एंड यू नो इसमें कोई ज़बरदस्ती, इसने कोई गेटो करने की क्रिएट नहीं कोशिश की है कि मैं गेटो से आ रहा हूँ या कुछ है। And he's just relating to his town, he's relating to his city, he's relating to the streets, he's putting that very proudly in his songs. And it doesn't have the, it's very different, so it's not that manufactured Dharavi sound, it's not selling some shoe, it's not, you know, it's not, what is the other rap, it's not that Punjabi rap, which also has now got a very cliched kind of feel, you know, those big cars and the girls and the just the male ego. So this doesn't yes. have that male ego. So you know, that's another thing that really struck me. And then the words, yeah, the words. मतलब वही है कि फालतू के words भर नहीं रहा है। मतलब कई बार rap ये होता है कि this is me, this is me, this is me. I'm better than the rest. कैसे करने वाए थे न देखे मैंने फाये थे, वो घर पे मेरे आए थे, वो गेस्ट बिन बुलाए के अपने गाने गाए थे, समोसे खाए चाय से चटनी के लेके जायके बजाइए, बैठे मेरे पास मुझसे शेयर करे बात, मेरे पीछे जाके आरोप लगाए थे फसाए थे, उन्होंने मेरे अपने अपने चंगुल में सोचा था ऐसा करके मुझको वो हराएंगे, पर आएंगे वापस मेरे करने वो शिकायतें, and that's why I hate them, वो इसी चीज के लायक है। शहर मेरा क्या देहरादून, ऐ पहले कह रहा था वही कह रहा हूँ, ऐ तेरे गाने चल रहे हैं मैं बह रहा हूँ, अगला धमाका तेरे शहर में coming soon, ऐ शहर मेरा क्या देहरादून, ऐ पहले कह रहा था वही कह रहा हूँ, ऐ तेरे गाने चल रहे हैं मैं बह रहा हूँ, अगला धमाका तेरे शहर में coming soon, ऐ। जो ये गाना है ना, देखो मैं हिंदी में बोलता तो मैं कितना अटकता हूँ,
Well, this song is all about. See, नहीं अटकता मेरे तो क्या क्या गाना ये सब साला इतना अटकने लगता हूँ कि पूछो ही मत. तो यार ये तो मुझे सीन अपना बहुत वैसा लगता है और पीपी पीपल लोगों को बहुत ज़्यादा अमेज करती है ये चीज़ कि ना लोगों को अमेज करती है ये चीज़ यार कि मैं अटकता हूँ बोलने में और हिंदी में अटकता हूँ बोलने में. देन आई एम डूइंग रैप इन हिंदी वो भी छोटे घर के लड़के घर में लड़ते सबसे लड़ते लड़के लड़के धर पकड़ के बढ़ते सबसे ना पे सड़के लड़के मर के फटके पड़ते पड़ते कुछ नहीं पर्ची भर के ला पकड़ के जो भी लड़के तुझसे बोले ज़्यादा पढ़ के. तो अब उसमें मैं अटकता नहीं हूँ पर अगर मैं कुछ बात कर रहा हूँ चाहे मैं कुछ भी बोलूँ उसमें मेरी जान निकल जाती है. चाय भी मम्मी अभी ना अरे यार थोड़ी चार नहीं हो थोड़ी तबीयत ऐसी हुई थी तो मैंने बस वो खाया है. हाँ अभी उतरते ही ना ना मैं पहुँच के कॉल करता हूँ बस पहुँच जाऊँगा मैं थोड़ी देर में ना. ठीक है नहीं कर रहा चिंता कहाँ कर रहा हूँ. ला भाई चाय पी भाई ना चाय पी तो ना लगेगा ला वेला चला याद है चला भी कम्मा सर कलम का आर. I want to see when he goes to Delhi what happens. बस में चल जाए. हाँ बस में चल जाए. नहीं नहीं मैं देख रहा हूँ नहीं जा रही बस. पता नहीं क्या ही करना चाह रहे अपने देहरादून में ना हो यार इतना कंस्ट्रक्शन बेकार हो जाएगा यार सीन. वो वैसे ही सही लगता है ना. मैं चाहता हूँ कि मुझे बस 15-20 मिनट दे दें स्टेज पे ना इंट्रोड्यूस मी टू एन ऑडियंस जहाँ मुझे कोई जानता ना हो पर बस आधा घंटा दे दो और वो हिंदी समझने चाहिए बस बाकी खेल मेरा घुमा दूंगा. So excited, so cute. For 10 years, wow. Why did he pick the name Karma? Is what I'm wondering. Karma. When did he first start rapping? What age? I want to know. जब डैड के साथ ऐसा कुछ हुआ ना तो मुझे उम्मीद थी कि उठ जाएंगे वो. तो उस 1-2 दिन के अंदर आई वॉज जस्ट मैं भाग रहा था कि दवाई ये वो फलाना ढिमकाना डॉक्टर कॉल्स फलाना ढिमकाना. मुझे पता था कि मुझे लगता था कि उठ जाएंगे बस. आई थॉट कि ही वॉज स्लीपिंग ऑल दो आई एम ए स्टूडेंट ऑफ मेडिकल बट आई थॉट कि ही स्लीपिंग क्योंकि ही वॉज सो फिट ही वॉज सो हैप्पी सो फिट. जब यार सुबह 4 किलोमीटर और रात को 4 किलोमीटर चलने वाला बंदा एंड हल्की सी चोट लग जाए एंड ही वॉज लाइक हेल्दी ऐसा नहीं है लाइक फैट नहीं हेल्दी ऐसा 5'9" 6" की हाइट थी और बढ़िया एज. सो मैंने कभी सोचा भी नहीं कि ऐसा कुछ हो जाएगा क्योंकि आई वॉज नॉट नोइंग द कॉज. मैंने सोचा कि यार मे बी इनको किसी ने कुछ खिला पिला दिया हो एंड मे बी ही इज़ इन लाइक सो रहे हैं या किसी भी चीज़ में. So, to be very honest with you, when my dad, when after
2 days I wrote a song called Main Sher Hoon. So after 2 days of that I wrote a song called Main Sher Hoon. Uska one verse mujhe dobara se read karna hai. So it is not about ke I cannot think of leaving rap, because if I leave it, then what? I cannot do anything. I'm like jobless, homeless, foodless, moodless, somethingless. इस वीडियो में खाना, इस क्लिप में खाना ही खाना आया, एक हाथ आ रहा यहाँ से और कुछ कुछ आया. राजधानी रुकेगी बात यानी सब ठीक पर छूटेगी सावधानी. प्यार से नहीं माना उसने मुके की बात मानी. फोन पे लगा तो बोले हाँ हनी तेरे पास, हनी तेरे पास मनी. मैं खाली हाथ फिर भी औकात बनी. तेरे पास हनी तेरे पास मनी तेरे पास हनी मेरे पास. भाई मेरे तेरे काम को 100 में से 2.5 दे रहे. मेरा गाना हिट सबको मिठाई दे रहे. क्या सब गलत काम मुझे ही दिखाई दे रहे. लोग पाप करे बोले हे साईं मेरे. हाथ सर से ना अपने हटाए मेरे. वाह देश एक है सुना मैंने कल की बात. देश एक है काय का ये लव जिहाद. देश एक है कौन पूछे क्या है जाद. देश एक है नौटंकी आग सब फन की बात नहीं धन की बात. जो पावर में बैठे वो सन की साथ. ये जाना था जापान पहुंच गए चीन. समझ गए ना तेरे नेता के बारे में बोलूं तो मीन. समझ गए ना नेता भी शातिर सत्ता में रहने का सीन. समझ गए ना पब्लिक पोपट है जो है भक्ति में लीन. समझ गए ना जनता अधीन. समझ गए ना नेता रंगीन. समझ गए ना घोटाला करके सब खाते में करना क्लीन. समझ गए ना नेता को भी कितना मैं बोलूं जनता का भी खोट है. गाने कैसे फिट हो रहे ये सेल्फी एंड शॉट. पैसा देख के यार बदलते हैं क्या बिना गलती के. झुकती ये पलके हैं क्या बंद फाटक. अपनी अकल के हैं क्या जो तू पागल बनाएगा हल्के हैं क्या. देख के यार बदलते हैं क्या बिना गलती के. झुकती ये पलके हैं क्या बंद फाटक. अपनी अकल के हैं क्या जो तू पागल बनाएगा है? Okay. Wow. Wow. Come on, Joe. Tell me. Lay it on me. Kya feel hua? I'm just feeling joy. Yeah. I'm just feeling happy. This that he exists. You know, that he exists, that he's following his dream and he's following his passion and he's following the dream his father had for him. I'm just feeling intense joy because of that. Lots of other feelings are also there, but you say first impression. You know when they say artists have to go through a lot and that's what makes them artists. But the thing is that most artists are not aware of it when they're going through it. Mm-hmm. And a lot of people in general start saying, "Hamare sath kyun raha hai? You know, why am I going through something like this?" But he is so self-awareness. Self-awareness, right? Is so high. And he's completely like, I'm going to take this and I'm going to turn it around and I'm going to make it for my good. And that, to me, that kind of thinking, while a lot of it is him, but I think a big part of it is his father and his mother, because the way they teach us, the way they bring us up, a lot of our thinking gets shaped like that. So, you know, I think collectively, just the way this entire documentary, you know, the Tiny Tales have been made, it's phenomenal. They have treated it like a proper film. Like there is a, you know how in film, like when you're scripting it and when you're creating the whole film, there are lots of parts. There are technical ways that you come into it and the way you go out of it. It is so sound, like they can make this right away into a full-fledged film and I will watch it and I know for a fact it's going to be a hit. Because really, this banda has not only just gone through the whole thing, but like emerged, he's so natural. It's a proper documentary, docu-film sort of a thing. But there's a lot to be said for Terribly Tiny Tales and how they've shot this for sure. Yeah. But just him, Vivek Arora as an artist and a human. I'm just like you said, just when you're going through it, you are most like 90 to 95% people will just complain and be all like, why, and cry about it. But anytime you're going through something difficult in life, to just
to just pause and be like, there's a reason I'm going through this. I know, I'll know that reason in the days to come. That is very few people, like you said, are aware. No wonder his name is Karma. I think Karma suits him a lot more than his original name. Yeah, I think soch ke rakha hai. I'm sure. So I also want to talk about his stammering versus his singing. Yeah. Right? So usually in psychology, and like there are so many studies, they always treat patients who get speech impediments with singing or music. They always say ke even if somebody is not responding regularly, you play like a piece to them or you ask them to converse with you gana gaake. So even if it means I'm talking to your leg, like this, lekin agar main isko ek gaane ki tarah gaana shuru kar do, whatever speech impediment I have, it kind of, because it's all about using the left brain and the right brain. So I know you're thoda technical ho raha hai, but like it works, and he's figured it out. And I'm so, I don't know if he ever went to a doctor for this or he's just figured it out on his own. And he admitted it, no, ki mujhe ye gift mila hai because I stammer. Yeah. So just so I can get over that handicap of mine, God has given me this gift. And you know, I want to talk about his process. Like he was going through that notebook, right? And he said, "Ye full page, maine ek minute mein likh diya." And that top two lines with the empty page, he said, "I still haven't been able to finish this." So it's very interesting for me to see like the creative process, because I've it fascinates me. Yes, this thing. But there's this book by I don't know if you know this. Elizabeth Gilbert, the woman who wrote Eat, Pray, Love, right? So she wrote this book called Big Magic. Now, if you're a creative person, or any creative person should read that book, because Big Magic is all about the process of creativity and how different. Right. And she's interviewed and spoken to so many amazing creative people around the world. And there's one a chapter in which she's interviewed this very old poet. She used to work in the fields in this farm, and she used to say that when a poem comes to me, I know it's coming, and then and I know if I don't catch her at the right time, she'll flow through me and she'll leave me, and I will not be able to pen her down. So whenever she feels it coming, she can feel the energy. She's like, once I was in the middle of the field and I ran back into the house almost half a kilometer and penned her down because I could feel her almost leaving my body. So it's almost like a so a lot of people, creative people have different experiences when it comes to the ideas that come to them. He's like, Ali, ruk ja, nikal jaega, Ali, ruk ja. You know, even he said the same thing. Yeah. It comes, and then if you don't catch it, it goes, it's gone. Then you know, it's very difficult to get it back, and you have to just, So I find that process just so fascinating, and just, the whole thing. I teared up when he was talking about his dad. Big time, but I'm just so happy to see that, you know, his dad was all about him following his dream, and he's like, it's very rare, but it's so required, because if you are just gonna force people into doing something for the rest of their life that they don't love, there's just gonna be built up resentment over time, and then you'll just in the future you'll have so much resentment against your own people and your own family. So I think as a little takeaway from this story of his and his family and all, parents, you gotta just support them. Even if they fail at it, they'll never have this regret or resentment that they didn't let me do it, or I didn't give it a shot. Even if you give it a shot and you fail, it doesn't matter. Just, you know, you gotta do it. You gotta do what is coming 100%. From within. Yeah. So I loved it. I love it. His philosophical bend of mind. Like, he's not just a rapper. Like you know, the label person also in the middle said that, you know, is type ka rap hota, ye baat karte hain, wo baat karte hain. I love how he is all about him, his internal journey, his philosophy of life. And that's what he's talking about. And best part, he's aware of it. He's like, "Haan, mujhe isse baat nahi karni. Mujhe iski baat karni hai. Aur mujhe pata hai ki main kya baat kar raha hu. Mujhe pata hai ki main achhi baat kar raha hu. Toh mujhe toh bas audience de do. Mujhe aadha ghanta stage pe de do, bas." I'm at the age of 22. Yeah. I'm so impressed by this
with this guy, because at the age of 22, guys are not thinking these deep thoughts. You know, majority, I would say, not all. Yeah, it's because of everything he's gone through in life, I guess. You know, yeah. That, like he also said, that I think that is the reason why one learns it. One gets into those, those thoughts. Correct. One doesn't get into it, they just come. They just come. Because we are a sum of our experiences, so... Yes, yes, Satya Vachan. He's going to write about his experiences, and he knows that he needs those experiences to be able to write and be a better artist. But again, like even if it's like a gift that you've got and it's an inherent talent, a lot of people will use it to do the mainstream stuff. No, and I love that he said that. Main mainstream likhunga bhi. तो वो लेगेसी मेरी आई एम नॉट गोना बी प्राउड ऑफ यू नो अब लोग कह रहे हैं कि ये अच्छा लिखता है और रियल स्टफ लिखता है देन आई वांट टू मेंटेन दैट एज माय लेगेसी करेक्ट एंड सर अगर कमर्शियल लिखूंगा भी तो उसमें भी होगा उसमें कुछ तो मतलब होगा आई लव इट आई एम नॉट सरप्राइज्ड आई एम नॉट सरप्राइज्ड ही इज विद कलमकार आई फील लाइक व्हाटएवर आई हैव सीन ऑफ दैट collective and the artists in that collective, they're all very real people. And this I'm not saying because like I'm partial to them or you know I'm a Kalamkar fan. This is just objective, like what I've noticed so far from whatever I've seen of their songs and their what they've you know the bars Correct. They've got in their tracks and all of that. So I'm not surprised. But now I want to know what next from him and what is there and what other stuff of his exists. So this song that he ended the docu with, like what is that song? Should we react to it? Like give us the names of the singles in the right order that we should go by when it Listen comes to Karma's yes. music, right? Because I want to yes, go in yes. order, like first from the start, and then because you know what happens, that koi naya gana release hota hai. And then people like react to this, uske 100 comments aa jayenge aur fir wo pehle wale 10 comments about his older songs, then I'll have to forget put the back burner and then put it burger, I said. Clearly you're I'm hungry. yes, let's finish this. So on that note, loved it. Love Karma's Absolutely. Vibe and his story and like newfound love I'm feeling for him. So completely, you know, completely on the same page. Yes. So bus, all that love is there. Please like, share, subscribe, do all that. And of course, वो जो subscribe का button है, उसको press करो. अब ना ये मैं बोलना बंद करूँगी, because like अब ठीक है, समझ लिया. अब yeah, I think every दो तीन के बाद. हाँ, नहीं, it's just for the new ones. ये तो पुराने वाले तो champ हैं, उनको तो बताइए. Okay, champs. We'll see you in the next yes. one. Bye. All right. Bye-bye.